नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। आई होप आप स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, हेल्दी एंड हैप्पी होंगे। तो मेरी आवाज़ से आपको पता चल रहा होगा कि मेरी तबीयत ठीक नहीं है, लेकिन हाँ, बहुत टाइम से बहुत सारे सब्सक्राइबर की लगातार रिक्वेस्ट आ रही है कि मैम ये चैलेंज करो करो। हालांकि पार्ट 1 पार्ट 2 में डाल चुकी हूँ, बट होता है ना, बहुत बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती जो शायद संतुष्टि देती है इंसान को, है ना। तो इसके लिए बहुत सारे लोगों ने रिक्वेस्ट की है, तो उनकी रिक्वेस्ट को मानकर मैं ये वीडियो बना रही हूँ। बट एक ही चीज़ बोलूँगी, कई चीज़ें नॉर्मल होती है दोस्तों, कई चीज़ें ऐसी होती है जो मन नहीं मानता, लेकिन इंसान दूसरे की खुशी के लिए करता है। जैसे कि ये वीडियो मैं उन लोगों की खुशी के लिए कर रही हूँ जो सच में चाहते हैं कि मेरा भला हो। आई नो इससे वॉच टाइम बढ़ेगा और सब्सक्राइबर बढ़ेंगे, व्यूज़ बहुत अच्छे होंगे। आई नो, मैं समझती हूँ कि आप लोग मेरे लिए इतना अच्छा सोचते हैं। तो आप ही लोगों की बहुत सारे लोगों ने रिक्वेस्ट किया है, मेरे को याद भी नहीं है, मेरे को गिनती भी नहीं है कितने लोगों ने इस चैलेंज के लिए रिक्वेस्ट किया है। तो चलो आप सभी के लिए मैं एक बार फिर ये वीडियो लेके आई हूँ। बात कर लेते हैं लुक की। भाई जो मुझे करना है, मैं हमेशा जब भी वीडियो में आई हूँ, आप लोगों ने देखा होगा, मैं हमेशा अच्छे से रेडी होकर आई हूँ। तो आज मैंने कुछ भी नहीं किया, वही सिंपल बिंदी, हल्के से लिपस्टिक है न्यूट, और कोई मेकअप नहीं है आज के लुक में। मेरा ज़रा सा भी मेकअप नहीं है, सिर्फ लिपस्टिक, बिंदी, मांग तो मैं रोज़ ही भरती हूँ। और हाँ, ये साड़ी के अकॉर्डिंग मैंने एक एक कड़े ज़रूर पहन लिए, और ज़्यादा कुछ भी नहीं किया, कुछ भी नहीं। क्यों? क्योंकि वीडियो किस चीज़ के ऊपर बन रही है, तो ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं है। तो आज हम बनाएंगे स्नेजिंग, नोज़ ब्लोइंग, ये सब चैलेंज है जो बहुत सारे लोगों ने बोला है बनाओ बनाओ बनाओ। तो मैंने कहा चलो आज बना ही लेते हैं, और ज़्यादा इंतज़ार नहीं कराते, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो लाइव में आके भी मुझे बोलते हैं मैम हमारा रिक्वेस्ट याद है आपको। तो थोड़ा ऐसा लगता है कि बहुत से लोग होते हैं, आपसे होप करते हैं, आपसे उम्मीदें रखते हैं। तो एज ए यूट्यूबर अगर आप बन रहे हो तो आपको बहुत सारे लोगों की बात माननी भी होती है। क्यों? क्योंकि वो एक हक से ही आपको बोलते हैं, उन्हें आप पे भरोसा होता है, उस भरोसे के बेस पे ही वो आपको बोलते हैं कि ये चीज़ आप करो मैम, प्लीज़ हमारे लिए करो, हम आपको बहुत सारा सपोर्ट करेंगे, ये सब चीज़ें बोली जाती है। तो मैं मानती भी हूँ, और सच में मेरी एक यूट्यूब फैमिली काफ़ी अच्छी बन चुकी है, जो सच में मुझे बहुत सपोर्ट करते हैं, हर चीज़ में मेरा साथ देते हैं। हर चीज़ में, मतलब हर चीज़ में, जहाँ सपोर्ट की चीज़ है वहाँ सपोर्ट करते हैं, जहाँ हौसला देने की ज़रूरत है वहाँ मुझे हौसला भी दिया जाता है। तो मेरी यूट्यूब फैमिली बहुत अच्छी है। तो चलो आप लोगों के लिए मैं ये चैलेंज स्टार्ट कर देती हूँ। सिंपल लुक है, कुछ नहीं किया है। हाँ, बस ये छोटे छोटे कान के ज़रूर पहने हैं और कुछ नहीं किया। तो चलो बिना टाइम वेस्ट करे हम स्टार्ट करते हैं आज का ये चैलेंज आप लोगों की रिक्वेस्ट पे। तो चलो भाई स्टार्ट करते हैं। अभी तो बस थोड़ा कोल्ड है, तो मुझे नहीं लग रहा है कि मुझे ऐसा कुछ छींक वीक आने वाली है। ऐसा फील तो मुझे नहीं हो रहा है। कुछ तो करना पड़ेगा दोस्तों, क्या करें। तो चलो ट्राई करते हैं। ये है टूथपिक। सब लोग बोलते हैं नए नए तरीके से ट्राई करो दीदी, भाभी, मैडम। ट्राई करते हैं, ओके, इससे ट्राई करें। ओ भगवान, बहुत डेंजर है। सांस फूल गई मेरी।
आज तो मेरी हालत ख़राब होने वाली है। क्या क्या करने बोलते हो यार। ईश्वर, क्या करूँ समझ नहीं आ रहा। ऐसा लग रहा है छींक आएगी आएगी, लेकिन छींक आ नहीं रही। इधर कुछ अटक गया, पता नहीं। नोज रेन होना स्टार्ट हो गई है। सो डिफिकल्ट।
दोस्तों आपके लिए चैलेंज तो बना लिया, मेरी हालत कब तक ख़राब रहेगी मुझे नहीं पता, क्योंकि एक बार कोल्ड हो जाता है ना तो जल्दी ठीक नहीं होता है। बट मेरी मेहनत अगर आपको समझ में आई हो तो बहुत सारा शेयर कीजिएगा, वीडियो को देखिएगा, कमेंट कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, और नए हो चैनल पे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों। थैंक यू सो मच, टेक केयर, बाय बाय।